Before starting the video, I would like to tell you something about IBPSguide.com. In their website, they provide a daily free question which help you to boost your preparation either for banking or SSC examination. Also, you can check out their test series which has high standard question with a detailed solution, and at the end of the each test, we provide with smart analysis that how well you performed, which are the area you must work on, and also test series are available in both language, that is Hindi as well as English. It is accessible on both desktop as well as mobile app, whichever suits on you. For more information, you can visit estore.ipsguide.com. Now let's move toward our video. Hello friends, welcome to IBPS Guide. Today we will solve two puzzles. One will be based on airlines and another one will be based on routes. And these type of puzzles are very helpful for SBI PO 2019. And for more quality mock, visit www.ibpsguide.com. Let's see what are those two puzzles. This is puzzle 1 based on airlines. This is the continuation of puzzle 1. This is puzzle 2 based on routes, and these are the questions of puzzle 2. So friends, I request you all to pause the video and try it by yourself first. So let's move on to the first puzzle. There are 9 countries: Africa, Bangladesh, China, Denmark, Egypt, Fiji, Greece, Hungary and Italy, which are neighbor to each other as shown in the figure below. यहाँ पे हम लोगों को फिगर दिया गया है 9 कंट्रीज के जो एक दूसरे के नेबर हैं. क्लियर? नोट, एच हैज 3 नेबरिंग कंट्रीज डी आई एंड एफ. एच हैज 3 नेबरिंग कंट्रीज एफ आई डी. सी हैज 5 नेबरिंग कंट्रीज डी आई बी ई एंड ए. सी हैज 5 नेबरिंग कंट्रीज ई डी आई बी and A, and I has 8 neighboring countries H, F, G, B, D, E, C and A, and so on. A, B, C, D, E, F, G, H and I are 9 airlines belong to 9 different countries which are mentioned above. In countries ke 9 different airlines belongs to different countries. Each airlines belonging to a country goes to one of its neighboring country. एक airline एक ही country को belong करता है जो एक दूसरे country में जाता है जो belonging country के neighbor है. For example, country E के airline, मान लीजिए airline B है, तो airline B हो सकता है country D में जाए, हो सकता है country I में जाए, हो सकता है country C में जाए. इन तीनों कंट्री में से किसी एक में जाएगा. क्लियर फ्रेंड्स? नॉट मोर देन वन एयरलाइन गोज टू सेम कंट्री. एक से ज्यादा एयरलाइन नहीं जा सकता है सेम कंट्री में. ऑल द इंफॉर्मेशन इज नॉट नेसेसरी टू बी इन द सेम ऑर्डर. अब हमें इन पॉइंट्स के हेल्प से पजल को सॉल्व करना है, तो आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करना है इस पजल को. फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एयरलाइन के कॉलम्स बना लिए, बिलोंगिंग कंट्री के कॉलम्स बना लिए और गोज कंट्री के कॉलम्स बना लिए. क्लियर? एयरलाइन कॉलम्स में हम लोग एयरलाइंस के नाम सीरियल वाइज यहाँ पे लिख लेते हैं. क्लियर फ्रेंड्स? सो फ्रेंड्स, हमने एयरलाइन के कॉलम में एयरलाइन के नाम सीरियल वाइज यहाँ पे हमने लिख लिया. क्लियर? अब फर्स्ट पॉइंट देखिए, एयरलाइन बी गोज टू कंट्री ई. एयरलाइन बी गोज कंट्री के कॉलम में हम लोग यहाँ पे ई लिख लेते हैं, कंट्री ई. क्लियर? एयरलाइन एच बिलोंग्स टू कंट्री ए. एयरलाइन एच बिलोंग कंट्री के कॉलम में यहाँ पे कंट्री ए लिख लेते हैं. क्लियर? फिफ्थ पॉइंट, एयरलाइन डी बिलोंग्स टू कंट्री एच. एयरलाइन डी बिलोंग्स टू कंट्री एच. एट्थ पॉइंट, एयरलाइन एफ गोज टू कंट्री आई. एयरलाइन एफ goes to country I. Sixth point, airline I belongs to country C. Airline I belongs to country C. 11th point, airline E goes to country A. Airline E goes to country A. Clear? यहाँ तक clear friends? सेकेंड पॉइंट, कंट्री एच रिसीव्स एयरलाइन फ्रॉम कंट्री एफ. मतलब क्या है? कंट्री एफ से जो एयरलाइन जाता है वो कंट्री एच में जाता है.
मतलब कंट्री एफ से एयरलाइन कंट्री एच में जाता है. सेवन पॉइंट, एयरलाइन फ्रॉम कंट्री जी गोज टू कंट्री एफ. एयरलाइन जो कंट्री जी से कंट्री एफ में जाता है. नाइन्थ पॉइंट, एयरलाइन फ्रॉम कंट्री बी गोज टू कंट्री जी. एयरलाइन जो कंट्री बी से जाता है वो कंट्री जी में जाता है. क्लियर फ्रेंड? हमें टेबल में देखना है कि कौन कौन से एयरलाइन के बिलोंगिंग कंट्री और गोज कंट्री वैकेंट है टेबल में, क्योंकि ये तो फिक्स है कि कंट्री एफ के एयरलाइन कंट्री एच में जाएगा, कंट्री जी के एयरलाइन कंट्री एफ में जाएगा, कंट्री बी के एयरलाइन कंट्री जी में जाएगा. तो हमें बिलोंगिंग कंट्री और गोज कंट्री, ये दोनों प्लेस हमें वैकेंट चाहिए उस एयरलाइन के लिए. क्लियर? तो हमें बिलोंगिंग कंट्री और गोज कंट्री कौन से एयरलाइन में, दोनों ही वैकेंट है. एक तो एयरलाइन ए में वैकेंट है, सी एयरलाइन में वैकेंट है, और एक जी एयरलाइन जी में वैकेंट है. तो ये कंट्री के लिए एयरलाइन ए, एयरलाइन सी और एयरलाइन जी, ये तीनों ही पॉसिबिलिटी में आते हैं. क्लियर? अगर एयरलाइन ए कंट्री एफ से कंट्री एच जाता है, या फिर कंट्री जी से कंट्री एफ जाता है, या फिर कंट्री बी से कंट्री जी जाता है. एयरलाइन सी कंट्री एफ से कंट्री एच जाता है, कंट्री जी से कंट्री एफ जाता है, या फिर कंट्री बी से कंट्री जी जाता है. एयरलाइन जी कंट्री एफ से कंट्री एच जाता है, या फिर कंट्री जी से कंट्री एफ जाता है, या फिर कंट्री बी से कंट्री जी जाता है. क्लियर फ्रेंड्स? एयरलाइन ई कौन से कंट्री में जाता है? कंट्री ए में जाता है. कंट्री ए के नेबरिंग कंट्री कौन कौन है? एक तो कंट्री बी है, कंट्री आई है, और कंट्री सी है. इन तीनों कंट्री में से किसी एक कंट्री का एयरलाइन क्या होगा? ई होगा. तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी आ गया, आई हो सकता है, या तो सी हो सकता है, या तो बी हो सकता है. क्लियर? पर फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, एयरलाइन आई कंट्री सी को बिलोंग करता है, और कंट्री बी को या तो एयरलाइन जी बिलोंग करेगा, या तो एयरलाइन सी बिलोंग करेगा, या तो एयरलाइन ए बिलोंग करेगा. तो यहाँ पे ना सी होगा ना बी होगा. क्लियर? तो यहाँ पे एयरलाइन ई कौन से कंट्री को बिलोंग करेगा? आई को बिलोंग करेगा. क्लियर फ्रेंड्स? अब हम लोग एयरलाइन बी देख रहे थे. एयरलाइन बी कौन से कंट्री में जाता है? कंट्री ई में जाता है. तो कंट्री ई के नेबरिंग कौन कौन है? कंट्री डी है, कंट्री आई है, और कंट्री सी है. तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या क्या हो जाए? डी, या तो आई, या तो सी. क्यों? क्योंकि इन तीनों में से कोई एक कंट्री के एयरलाइन क्या होंगे? बी होंगे. क्लियर? यहाँ पे आई और सी नहीं हो सकते. क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि एयरलाइन आई के बिलोंगिंग कंट्री कौन है? सी है. और एयरलाइन ई के बिलोंगिंग कंट्री कौन है? आई है. तो यहाँ पे आई और सी नहीं होगा. तो एयरलाइन बी के बिलोंगिंग कंट्री कौन है? डी है. क्लियर फ्रेंड्स? सो फ्रेंड्स, बिलोंगिंग कंट्री के कॉलम में बस एक ही वैकेंट है यहाँ पे, और कंट्री ई बस बचा हुआ है. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? कंट्री ई. अब हम लोग एयरलाइन डी के गोज कंट्री निकालेंगे. तो एयरलाइन डी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? कंट्री एच से बिलोंग करता है. तो कंट्री एच के नेबरिंग कंट्री कौन कौन है? एफ है, आई है, और डी है. तो यहाँ पे कौन कौन से पॉसिबिलिटी हो जाएंगे? डी, या तो आई, या तो एफ होंगे. क्लियर फ्रेंड्स? क्यों? क्योंकि इन तीनों कंट्री में से किसी एक कंट्री में एयरलाइन डी जाएगा कंट्री एच से. क्लियर? पर यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कंट्री आई में तो एयरलाइन एफ जाता है, तो यहाँ पे क्या होगा? आई होगा नहीं. और कंट्री एफ में या तो एयरलाइन सी जा सकता है, या तो एयरलाइन ए जा सकता है, या तो एयरलाइन जी जा सकता है. क्लियर? तो यहाँ पे एफ भी नहीं होगा. क्लियर फ्रेंड्स? और साथ में ये कंडीशन भी फॉलो हो जाती है, पॉइंट नंबर 10, ओनली वन एयरलाइन हुज नेम एंड द कंट्री इट गोज टू आर सेम. एयरलाइन का नाम और जिस कंट्री में वो जाता है एयरलाइन,
उन दोनों का नाम क्या है सेम हो जाता है. तो यहाँ पे एयरलाइन डी और गोज कंट्री का नाम क्या है डी है. तो ये कंडीशन यहाँ पे क्या सेटिस्फाई कर रही है. क्यों यहाँ पे एयरलाइन डी और गोज कंट्री का नाम क्या है डी, दोनों सेम हो गए हैं. क्लियर फ्रेंड्स. अब हम लोग एयरलाइन आई के गोज कंट्री निकालेंगे. तो एयरलाइन आई कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, कंट्री सी. कंट्री सी के नेबरिंग कंट्री कौन कौन है, एक तो ई है, डी है, आई है, बी है और ए है. तो यहाँ पे कौन कौन से पॉसिबिलिटी हो जाएंगे, डी, ई, आई, बी या तो ए. क्लियर फ्रेंड्स. पर फ्रेंड्स यहाँ पे कंट्री ए में तो एयरलाइन ई ज़्यादा है और कंट्री आई में तो एयरलाइन एफ ज़्यादा है और कंट्री डी में एयरलाइन डी ज़्यादा है और कंट्री ई में एयरलाइन बी ज़्यादा है. तो यहाँ पे बस क्या बचता है, डी नहीं होगा, ई भी नहीं होगा, आई भी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा. तो कौन सा बचा हुआ है, कंट्री बी बचा हुआ है. तो कंट्री बी में कौन सा एयरलाइन जाता है, आई जाता है. क्लियर फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स गोज कंट्री के कॉलम में बस एक ही वैकेंट है तो और कंट्री सी बस बचा हुआ है. तो यहाँ पे कौन से कंट्री हो जाएगा, कंट्री सी. एयरलाइन एच कंट्री सी में जाता है. क्लियर फ्रेंड्स. अब फ्रेंड्स यहाँ पे फोर्थ पॉइंट देखिए, ओनली वन एयरलाइन हुज नेम एंड द कंट्री इट बिलोंग्स टू आर सेम. मतलब क्या है, एयरलाइन का नाम और जिस कंट्री से वो एयरलाइन बिलोंग करता है उस कंट्री का नाम और एयरलाइन का नाम क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए. क्लियर. सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, क्या एयरलाइन ए और एयरलाइन ए के बिलोंगिंग कंट्री का नाम सेम है, नहीं. क्या एयरलाइन सी और एयरलाइन सी के कंट्री का नाम सेम है, नहीं. क्या एयरलाइन जी और एयरलाइन जी के कंट्री का नाम सेम हो सकता है, हाँ हो सकता है. क्यों, यहाँ पे कंट्री जी है. क्लियर. तो यहाँ पे एयरलाइन जी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, कंट्री जी. कंट्री जी से एयरलाइन कौन से कंट्री में जाता है, कंट्री एफ में जाता है. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा गोज कंट्री में. क्लियर. लास्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ, एयरलाइन ए बिलोंग्स टू अ कंट्री विच हैज कंट्री ए एज हिज नेबर. एयरलाइन ए उस कंट्री से बिलोंग करता है जिस कंट्री के नेबर कौन हो, कंट्री ए हो. तो कंट्री ए के नेबरिंग कौन कौन है, कंट्री बी है, कंट्री आई है और कंट्री सी है. तो एयरलाइन ए के बिलोंगिंग कंट्री कौन हो जाएंगे, कंट्री बी हो जाएंगे. और कंट्री बी से एयरलाइन कौन से कंट्री में जाता है, कंट्री जी में जाता है. क्लियर फ्रेंड्स. क्यों, क्योंकि एयरलाइन ए उस कंट्री को बिलोंग करना चाहिए जिस कंट्री के नेबरिंग कंट्री कौन होना चाहिए, ए होना चाहिए. तो यहाँ पे नेबरिंग कंट्री कौन है, कंट्री बी है. और कंट्री बी से कौन से कंट्री में जाता है एयरलाइन ए, कंट्री जी में जाता है. क्लियर फ्रेंड्स. और एयरलाइन सी कौन से कंट्री से बिलोंग करेगा, कंट्री एफ. और कंट्री एफ से एयरलाइन सी कौन से कंट्री में जाएगा, कंट्री एच में जाएगा. तो यहाँ पे गोज कंट्री में क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा. सो फ्रेंड्स ये तो रहा अब हम लोग का फाइनल अरेंजमेंट. और इस पजल के कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं हम लोग अब. क्वेश्चन वन, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री डज एयरलाइन डी गोज टू. एयरलाइन डी कौन से कंट्री में जाता है, कंट्री डी में जाता है. तो ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन सी. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग एयरलाइन गोज टू कंट्री बी. कंट्री बी में कौन सा एयरलाइन जाता है, एयरलाइन आई. तो ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन बी. क्वेश्चन थ्री, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू. फर्स्ट स्टेटमेंट, एयरलाइन सी बिलोंग्स टू कंट्री बी एंड गोज टू कंट्री जी. एयरलाइन सी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, कंट्री एफ. और कौन से कंट्री में जाता है, कंट्री एच में जाता है. तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया. स्टेटमेंट टू, द कंट्री टू विच एयरलाइन जी गोज हैज फाइव नेबरिंग कंट्रीज. एयरलाइन जी कौन से कंट्री में जाता है, एयरलाइन जी कंट्री एफ में जाता है. तो कंट्री एफ के पास कितने नेबरिंग है, 1, 2, 3, 4, 5. ये स्टेटमेंट क्या है, सही है. नेक्स्ट स्टेटमेंट, द कंट्री टू विच एयरलाइन जी बिलोंग्स टू हैज थ्री नेबरिंग कंट्रीज. सो एयरलाइन जी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है, जी कंट्री से बिलोंग करता है. तो जी कंट्री के नेबरिंग कितने हैं, 1,
2, 3. ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, सही हो गया. तो ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन डी, बोथ 2 and 3. क्वेश्चन 4. 4 ऑफ द फॉलोइंग 5 इज रिलेटेड इन अ सर्टेन वे, दस फॉर्म अ ग्रुप. फाइंड द वन विच डज नॉट बिलोंग्स टू अ ग्रुप. एयरलाइन डी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? एच से. एयरलाइन जी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? जी कंट्री. एयरलाइन सी कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? एफ कंट्री. एयरलाइन एफ कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? कंट्री ई. एयरलाइन एच कौन से कंट्री से बिलोंग करता है? कंट्री ए. कंट्री एच के कितने नेबरिंग कंट्री हैं? 3. कंट्री जी के कितने नेबरिंग कंट्री हैं? 3. कंट्री एफ के कितने नेबरिंग कंट्री हैं? 5. कंट्री ई के कितने नेबरिंग कंट्री हैं? 3. कंट्री ए के कितने नेबरिंग कंट्री हैं? 3. तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन सी. क्यों? क्योंकि कंट्री एफ के कितने नेबरिंग कंट्री है? 5 है. और बाकी के कितने नेबरिंग कंट्री है? 3 है. क्लियर फ्रेंड्स? अब हम लोग पजल 2 सॉल्व करते हैं. क्या लिखा गया है इंस्ट्रक्शन पार्ट में? द फॉलोइंग नेटवर्क गिव्स द बस रूट्स ऑफ न्यू पब्लिक ट्रांसपोर्ट इन दिल्ली बिटवीन वेरियस सिटीज. एनी पैसेंजर बोर्डिंग अ बस इज चार्ज ₹3 एज अ सर्विस चार्ज. कोई भी पैसेंजर बोर्ड करता है बस में तो सर्विस चार्ज कितना दिया जाता है? ₹3. एंड ₹9 एज अ फिक्स चार्ज इन एडिशन टू अ चार्ज ऑफ ₹5 पर किलोमीटर. ₹9 फिक्स चार्ज है, ₹5 क्या है? पर किलोमीटर दिया जाता है. और ये क्या है? ये फिगर दिया गया है. फिगर में क्या है? डिफरेंट सिटीज क्या है? कनेक्टेड है बाय रूट्स. नोट, इन द रूट शोन द वैल्यूज इन ब्रैकेट डिनोट्स द डिस्टेंस इन किलोमीटर. यहाँ पे ब्रैकेट में एक वैल्यू दिया गया है जो डिस्टेंस डिनोट करता है, जो किलोमीटर में है. फर्स्ट पॉइंट, अ बस डज नॉट विजिट द सेम सिटी मोर देन वंस. बस एक बार से ज़्यादा एक ही सिटी में विजिट नहीं करता है. सेकेंड पॉइंट, बिटवीन एनी टू सिटीज ओनली वन मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट इज अवेलेबल, दैट इज द न्यू बस. दो सिटी के बीच में एक ही मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट चलता है जो कि न्यू बस है. क्लियर फ्रेंड्स? अब हम लोग इस पजल के क्वेश्चंस देख लेते हैं. क्वेश्चन 1. विच ऑफ द फॉलोइंग माइट बी द मिनिमम बस चार्ज टू ट्रैवल फ्रॉम पी टू आर. हमें क्या निकालना है? मिनिमम बस चार्ज ट्रैवल फ्रॉम पी टू आर सिटी. क्लियर? तो मिनिमम बस चार्ज फाइंड करने के लिए हमें मिनिमम रूट फाइंड करना है, मिनिमम डिस्टेंस फाइंड करना है, मिनिमम किलोमीटर फाइंड करना है. क्लियर? तो हम लोग सारे पॉसिबिलिटी रूट्स लिख लेते हैं. पी टू आर, पी से क्यू जा सकते हैं, क्यू से यू जा सकते हैं, यू से आर जा सकते हैं. और कौन से पॉसिबिलिटी है? पी से वी जा सकते हैं, वी से यू जा सकते हैं, यू से आर जा सकते हैं. और पी से क्यू जा सकते हैं, क्यू से वी जा सकते हैं, वी से यू जा सकते हैं, यू से आर जा सकते हैं. पी से वी जा सकते हैं, वी से क्यू जा सकते हैं, क्यू से यू जा सकते हैं, यू से आर जा सकते हैं. ये 4 पॉसिबिलिटी है पी सिटी से सिटी आर जाने के लिए. क्लियर? अब हम लोग को मिनिमम डिस्टेंस फाइंड करने हैं. ये 2 पॉसिबिलिटी हो नहीं सकते क्योंकि इसमें बहुत सारे सिटी कवर हो रहे हैं. इसका मतलब क्या है? मैक्सिमम क्या हो जाएगा? डिस्टेंस भी हो जाएगा, ज़्यादा डिस्टेंस भी होंगे यहाँ पे. क्लियर? तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट 2 पॉसिबिलिटी को चेक कर लेते हैं. 2 सिटी के बीच में डिस्टेंस दिया हुआ है, तो उन सारे डिस्टेंस को हम लोग ऐड करके देखेंगे कि कौन सा मिनिमम डिस्टेंस है. क्लियर? पी टू क्यू जाने के लिए कितना डिस्टेंस है? 9 है. क्यू टू यू 5, यू टू आर 4. कितना हुआ? 18 किलोमीटर. नेक्स्ट पॉसिबिलिटी में देखते हैं डिस्टेंस कितना आ रहा है. पी टू वी 6, V to U 6, U to R 4. कितना हुआ? 16 किलोमीटर. इसका मतलब ये क्या है? 16 किलोमीटर क्या है? मिनिमम डिस्टेंस है. अब हम लोग मिनिमम बस चार्ज फाइंड कर लेते हैं. 1 किलोमीटर में कितना चार्ज कर रहा था? 5. तो 16 किलोमीटर में कितना चार्ज करेगा? 5 into 16. कितना आया? 80. फिक्स चार्ज कितना था? 9 था. सर्विस चार्ज कितना था? 3 था. तो कितना आया? 92. ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन सी. क्लियर?
Next question. If all the routes connected to CTU are blocked, then find the second maximum charge to travel from S to P. हमें क्या निकालना है? Second maximum charge निकालना है CTS से CTP तक. और यहाँ पे क्या बोलेंगे? CTU में सारे routes क्या है? Blocked है. Clear? तो हम लोग यहाँ पे सारे possibility check करेंगे कितने routes बन रहे हैं S to P. So CTS से CTT जा सकते हैं. V जा सकते हैं, V से P जा सकते हैं. Next possibility क्या है? S से T जा सकते हैं, T से V जा सकते हैं, V से X जा सकते हैं, X से P जा सकते हैं. Next possibility क्या हो सकते हैं? S से T जा सकते हैं, T से V जा सकते हैं, V से W जा सकते हैं, W से X जा सकते हैं, X से P जा सकते हैं. नेक्स्ट पॉसिबिलिटी एस से टी जा सकते हैं, टी से वी जा सकते हैं, वी से क्यू जा सकते हैं, क्यू से पी जा. नेक्स्ट पॉसिबिलिटी एस से आर जा सकते हैं, आर से टी जा सकते हैं, टी से वी जा सकते हैं, वी से पी जा सकते हैं. और क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं? एस से आर जा सकते हैं, आर से टी जा सकते हैं, टी से वी जा सकते हैं, वी से एक्स जा सकते हैं, एक्स से पी जा सकते हैं. और क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं? एस से आर जा सकते हैं, आर से टी जा सकते हैं, टी से वी जा सकते हैं, वी से डब्ल्यू जा सकते हैं, डब्ल्यू से एक्स जा सकते हैं, और एक्स से पी जा सकते हैं. और क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं? एस से आर जा सकते हैं, आर से टी जा सकते हैं, टी से वी जा सकते हैं, वी से क्यू जा सकते हैं, और क्यू से पी जा सकते हैं. ये सारे पॉसिबिलिटी हो सकते हैं. क्लियर फ्रेंड्स? तो अब इनमें से हम लोगों को क्या फाइंड करना है? सेकेंड मैक्सिमम डिस्टेंस फाइंड करना है. तो सबसे पहले हम लोग क्या फाइंड करेंगे? देखते हैं कौन सा मैक्सिमम डिस्टेंस इन सारे पॉसिबिलिटी से आ सकते हैं. क्लियर? एस टू टी का डिस्टेंस क्या है? 8 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से पी का डिस्टेंस क्या है? 6 है. कितना आया? 24 किलोमीटर आया. एस से टी का डिस्टेंस क्या है? 8 है. T से V का डिस्टेंस क्या है? 10 है. V से X का डिस्टेंस क्या है? 4 है. X से P का डिस्टेंस क्या है? 3 है. कितना आया? 25 किलोमीटर आया. S से T का डिस्टेंस क्या है? 8 है. T से V का डिस्टेंस क्या है? 10 है. V से W का डिस्टेंस क्या है? 5 है. W से X का डिस्टेंस क्या है? 5 है. X से P का डिस्टेंस क्या है? 3 है. कितना आया? 31. एस से टी का डिस्टेंस कितना है? 8 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से क्यू का डिस्टेंस क्या है? 4 है. क्यू से पी कितना आया? 31 आया. एस से आर का डिस्टेंस क्या है? 9 है. आर से टी का डिस्टेंस क्या है? 7 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से पी का डिस्टेंस क्या है? 6 है. कितना आया? 32. एस से आर का डिस्टेंस कितना है? 9 है. आर से टी का डिस्टेंस क्या है? 7 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से एक्स का डिस्टेंस क्या है? 4 है. एक्स से पी का डिस्टेंस क्या है? 3 है. तो कितना आया? 33 किलोमीटर. एस से आर का डिस्टेंस क्या है? 9 है. आर से टी का डिस्टेंस क्या है? 7 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से डब्ल्यू का डिस्टेंस क्या है? 5 है. डब्ल्यू से एक्स का डिस्टेंस क्या है? 5 है. एक्स से पी का डिस्टेंस क्या है? 3 है. कितना आया? 39 किलोमीटर. एस से आर का डिस्टेंस क्या है? 9 है. आर से टी का डिस्टेंस क्या है? 7 है. टी से वी का डिस्टेंस क्या है? 10 है. वी से क्यू का डिस्टेंस क्या है? 4 है. क्यू से पी का डिस्टेंस क्या है? 9 है. तो कितना आया? 39 किलोमीटर. तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि ये सेकेंड मैक्सिमम डिस्टेंस है. तो अब हम लोग क्या फाइंड करेंगे? सेकेंड मैक्सिमम चार्ज फाइंड करेंगे फ्रॉम एस टू पी. तो 1 किलोमीटर में कितना दे रहा था चार्ज? ₹5. तो 33 किलोमीटर में कितना चार्ज करेगा? 5 × 33 दैट इज 165 प्लस 9 जो फिक्स चार्ज है और 3 जो सर्विस चार्ज है. तो कितना आया? 177. ऑप्शन बी. होप यू लाइक दिस टू पजल. डू लाइक कमेंट इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दिस टू पजल्स एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स. And don't forget to subscribe our YouTube channel.